एक बार भीम अपनी गाय के साथ खेल रहा होता है, तभी उसको एक खुशबू आती है जो कि उसे बहुत अच्छी लगती है। वो देखता है कि वो खुशबू लड्डू की होती है, तो भीम उस लड्डू को खाने के लिए पीछे पीछे जाने लगता है। आगे जाने पर भीम देखता है कि लड्डू वाली थोड़ी दूर चली गई है, तो भीम एक दिमाग लगाता है और पेड़ पर कपड़े की सहायता से लड्डू की तरफ उछलकर पहुंच जाता है। लड्डू वाली जैसी तक एक जगह खड़ी होती है, तभी पेड़ पर से एक बंदर लड्डू को टोकरी को उठाकर दूसरी टोकरी रख देता है। भीम देखकर उसके पीछे पीछे जाने लगता है। भीम इस बंदर से लड्डू कैसे लेता है, इसे देखने से पहले हे भोलेनाथ जो भी मेरी वीडियो को देखकर एक लाइक और सब्सक्राइब करे और कमेंट में हर हर महादेव लिखे, आप उसकी सारी इच्छा पूरी कर देना। जैसे ही बंदर एक डाली में बैठता है तो वैसे ही भीम वहाँ पहुँच जाता है और दिमाग लगाकर उस बंदर को चिढ़ाने लगता है। जैसे ही बंदर भी उसे वापस चिढ़ाता है तो उसके हाथ से लड्डू छूट जाता है और भीम उस लड्डू को लेकर खा लेता है।